नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त संतोष कुमार और आप देख रहे हैं देसी टेक्नोलॉजी। तो आज हम आपके बीच एक माइक का रिव्यू करने वाले हैं जो कि सभी के बजट में, और ये एक ब्रांड भी है जो कि बजट ब्रांड माइक है जो कि डिजिटेक कंपनी की ओर से आता है। ये वायरलेस माइक्रोफोन है जो कि 3.5 mm जैक के साथ आता है, जो हमारे लगभग मोबाइल में जो एयरफोन का जैक होता है उसमें आराम से ये अटैच होके मेरा माइक काम कर जाता है। माइक हो या कैमरा हो, DSLR हो, सभी में 3.5 mm जैक होता ही होता है और इसीलिए हम इस माइक को परचेज किए हैं जो कि हमारे बजट के अंदर था। तो चलिए इसका आज हम अनबॉक्सिंग करते हैं और इनका रिव्यू देखते हैं किस तरह का यह माइक है और किस प्रकार ये अटैचमेंट होके काम करेगा। चलिए शुरू कर। सबसे पहले आप ये डब्बा देख लें, ये इस प्रकार के पैकेजिंग में आता है। इसे खोल के देखते हैं। इसमें मेरा माइक और ये रहा मेरा माइक जो कि इस पे ना तो डिजिटेक का कोई लोगो लगा हुआ है और ना ही कहीं ब्रांडिंग दिख रही है इस माइक के अंदर। अब हम निकालते हैं ट्रांसमीटर। हाँ, इसमें डिजिटेक का लोगो लगा हुआ है, ब्रांडिंग भी की हुई है और ये 3 mm जैक इसमें लगा हुआ है जो कि ये अपने मोबाइल या कैमरे में लगा के हम यूज कर सकते हैं। ये मेरे कैमरे में लग जाएगा और ये है माइक जो कि हम अपने कॉलर पे या अपने कैमरे पे अटैच करके इसका यूज कर सकते हैं। और देखते हैं इस बॉक्स में हमें क्या क्या मिला है। ये नॉइज़ कैंसलेशन के लिए कुछ अटैचमेंट है जो कि हम अपने माइक के ऊपर लगा सकें ऐसे। एक अच्छी खासी बैग मिल जाती है, कैरी बैग, जिसमें कि हम माइक को कैरी कर सकते हैं। इसमें कहीं हम लेके जा सकते हैं इस माइक को। और एक बॉक्स और मिलती है इसमें देखते हैं क्या है। इसके अंदर हमें लग रहा है और ये केबल है, टाइप सी केबल, जो कि टाइप सी पोर्ट में लग के ये चार्ज हो। यहाँ हम टाइप सी पोर्ट है इसके अंदर, यहाँ हम चार्ज में लगा सकते हैं। ये माइक और ट्रांसमीटर दोनों चार्ज होती है, दोनों के अंदर बैटरी है। और कंपनी क्लेम करती है 4 घंटे इसकी चार्जिंग की। अगर आपका बजट कम है मेरी तरह तो आप भी मंगा सकते हैं। डिजिटेक का ये मॉडल है, इसका DWM-005। आपको इस माइक का अब हम इस माइक को ऑन करके देखते हैं किस प्रकार से ये माइक मेरा ऑन होगा। तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ एक बटन है, इस बटन को
कुछ सेकंड के लिए हम प्रेस करते हैं तो मेरा माइक ये ऑन हो जाता है। एक छोटी सी लाइट दिख रही होगी आपको जो ब्लिंक कर रहा होगा, और लाल और ब्लू लाइट में ये जल रहा होगा। अब हम अपने माइक को ऑन करते हैं। माइक के क्लिपिंग के साइड जिस तरफ क्लिप है उस साइड एक बटन दिया हुआ है। इस बटन को कुछ सेकंड प्रेस करते ही मेरे आगे की तरफ एक छोटी सी लाइट ब्लिंक करने लगती है। आपको दिख रहा होगा अब ये दोनों माइक पेयर हो चुका है, जो कि दोनों ट्रांसमीटर और माइक दोनों में रेड लाइट जल चुका है। अब हम इस ट्रांसमीटर को किसी भी गैजेट, माइक, कैमरा या मोबाइल कहीं पे भी लगा के हम अपने इस कैमरे के वॉइस को रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो ये बजट के अनुसार ये माइक हमें बहुत अच्छा लगा, और आप मेरा जो अगला वीडियो आएगा इसी माइक के जरिए आएगा, तो उसमें आप देख पाएंगे किस प्रकार का इसका वॉइस है, कैसा नॉइस कैंसलेशन इसमें है या नहीं है। हमको तो लगता है वॉइस कैंसलेशन इसमें नहीं है। फिर भी बजट के अनुसार ये माइक ब्रांड माइक है, जो कि हमारे डिजिटेक की ओर से आता है। तो हमें लगता है कि ये कुछ बढ़िया ही होगा। तो अगले वीडियो में हम बताएंगे इस माइक का अनुभव कि ये माइक किस प्रकार काम करता है, कितना मेरा बैटरी बैकअप है इस माइक का। अगले वीडियो में हर एक पॉइंट पे चर्चा होगा और देखेंगे किस प्रकार से ये माइक मेरा काम कर रहा है। तो ये माइक हमें 1250 रुपये में आया था, और हम लोकल मार्केट से परचेज किए थे। तो अगले वीडियो में हम देखेंगे किस तरह से ये माइक वर्क करता है। तो हमारे इस वीडियो से अगर आपको कुछ हेल्प मिला हो या कुछ जानकारी मिली हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये मेरा नया चैनल है, सब्सक्राइब करने से हमें मोटिवेशन मिलता है और हमें वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक करें। और आपको अगर कहीं डाउट लगता हो कि मेरे वीडियो में कुछ प्रॉब्लम है तो नीचे कमेंट करें, हम अपने अगले वीडियो में उससे सुधार कर पेश करेंगे। चलिए धन्यवाद, मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।